दोस्तों यदि आपके मोबाइल पर कहीं से भी कॉल आता है और दोस्तों रिंगटोन नहीं बज रहा है, आवाज नहीं आ रहा है, कॉल आ रहा है तो दोस्तों आपके कानों में दोस्तों सुनाई भी नहीं दे रहा है और ना ही दोस्तों रिंगटोन बज रहा है, तो दोस्तों ऐसे में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं आपको दोस्तों एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आपका फोन पर कॉल आएगा तो दोस्तों रिंगटोन भी बजने लगेगा, आवाज भी आएगा और दोस्तों कॉल रिसीव करोगे तो भी दोस्तों आपकी आवाज जो है ना वो बढ़ जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये जो आपके मोबाइल फोन का जो वॉल्यूम बटन है ना दोस्तों, यहाँ से भी आप जा सकते हो यहाँ पे क्लिक करके और दोस्तों इस सेटिंग को ऑन कर सकते हो। और दोस्तों आप अपने फोन के अंदर जो सेटिंग होता है ना दोस्तों, यहाँ से भी उस सेटिंग के ऊपर पहुंच सकते हो। सबसे पहले दोस्तों सेटिंग को ऑन करोगे और यहाँ पे सेटिंग, चाहे आपका फोन किसी भी कंपनी का हो, सब फोन के अंदर सेटिंग होता है, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर क्लिक करना होता है। और दोस्तों जैसे ही क्लिक करोगे ना तो दोस्तों ये जो मीडिया वॉल्यूम होता है, ये देख सकते हो, आपको यहाँ पे इसे हाई कर लेना है। जो कॉल वॉल्यूम है ना दोस्तों, यदि आप कॉल रिसीव करते हो तो देख सकते हो दोस्तों ये बिल्कुल जीरो हो चुका है। आप यहाँ पे दोस्तों इसे फुल कर लेना ताकि दोस्तों ज्यादा आवाज यहाँ पे अच्छे से आपको कान में सुनाई दे सके। इसी तरह से दोस्तों अलार्म वॉल्यूम भी आप यहाँ पे फुल कर लेना। और इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये जो रिंगटोन है ना दोस्तों, इसका वॉल्यूम जीरो हो गया है या फिर यदि कम हो गया है तो दोस्तों आप यहाँ से इजीली इसे फुल कर दोगे। फुल करने के बाद दोस्तों आपके फोन पे कहीं से भी दोस्तों कॉल आएगा तो दोस्तों वो आपको पूरे अच्छे से समझ में आएगा, सुनाई देगा। क्योंकि दोस्तों ये आपके फोन के अंदर दोस्तों यदि मान लो यहाँ से दोस्तों यदि आप वॉल्यूम बढ़ा लेते हो, घटा लेते हो, जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं रिंगटोन का कर देता हूँ तो दोस्तों इसके ऊपर यहाँ से यदि आपका वॉल्यूम कम हो जाता है तो दोस्तों यहाँ से बढ़ाओगे तो इसके ऊपर दोस्तों कोई फर्क नहीं पड़ेगा रिंग वॉल्यूम के ऊपर। तो दोस्तों अंदर आपको सिस्टम सेटिंग के अंदर आके दोस्तों आपको यहाँ से यदि आवाज बढ़ाओगे तो दोस्तों आपका जो कॉल पे कहीं से भी दोस्तों कॉल आएगा ना फोन पे, वो दोस्तों आपको सुनाई देगा, बजने लगेगा और दोस्तों आपकी प्रॉब्लम जो है ना वो फिक्स हो जाएगी, दूर हो जाएगी। दोस्तों ये ट्रिक यदि आपको पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए।